दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल ऑर्गेनिक एंड हाइड्रोपोनिक अर्बन ग्रो ग्रुप पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्रिप को सस्ते में रिपेयर करने के बारे में। दोस्तों, ये जो हमारी ड्रिप सिस्टम है उसमें कभी कभी लीकेज हो जाता है, या तो कोई चूहा या गिलहरी उसको काट देती है, या हमें निराई गुड़ाई करते वक्त हमारा खुरपी वगैरह लगने से भी उसमें लीकेज हो सकता है। इसको यदि हमें रिपेयर करना है तो हमें या तो इसको काट के एक एक्स्ट्रा जॉइंट लगाना पड़ेगा, और यदि हमने जॉइंट नहीं लगा रहे हैं तो हमारे पानी यहाँ से जैसे ज़्यादा लीक हो रहा है तो आगे के जो ड्रिपर है उसमें पानी अच्छी तरह नहीं जाएगा। तो आज मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ जिससे आप बहुत ही कम खर्चे में ड्रिप लाइन को बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं, और वो भी बड़ी आसानी से। तो इसके लिए हमें इस तरह की एक स्ट्रेचर फिल्म चाहिए, जिसको ये प्लास्टिक की फिल्म आती है जिसको पैकिंग वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको ले सकते हैं। इसके बाद हमें क्या करना होगा, ये जो हमारा लीकेज बना हुआ है इसको हम पहले देख लेंगे। यदि लीकेज छोटा है या होल वगैरह है आसानी से रिपेयर हो जाएगा, और यदि लीकेज बड़ा है तो हमें उसको जॉइंट मारना पड़ेगा। तो जैसे ये लीकेज छोटा है, इसको क्या करेंगे, ये टैप को हम इस पर टाइट करके लपेटना शुरू कर देंगे। इसके लिए हमें पहले इसको एक जगह पकड़ लेना होगा, और इसके बाद इसको हल्के से खींचते रहना है और घुमाते रहना है। इस तरह ये पाइप के ऊपर इतनी अच्छी तरह चिपक जाएगा कि हमारी जो लीकेज है ड्रिप लाइन की वो पूरी बंद हो जाएगी। देखिए, इसको लपेटते टाइम हमें ध्यान रखना है कि जैसे हमारा ये ड्रिपर है तो उस पर हमें ये टैप नहीं लगानी है, और यदि लीकेज ड्रिपर के आजू बाजू में है तो लगाने के बाद हमें इस होल को फिर से सुई या किसी धारदार चीज की मदद से खोल देना है। तो इस तरह आप देखो, ये हमने लीकेज बहुत ही आसानी से रिपेयर कर लिया। तो आप भी अपने ड्रिप लाइन में हुए बिगाड़ को या लीकेज को इस तरह बहुत ही आसानी से रिपेयर करके अपनी लाइन को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा, और यदि आपको ये मेरा तरीका अच्छा लगा हो तो मुझे लाइक का बटन जरूर दीजिएगा। आने वाले समय में भी आपको इस तरह के जो जुगाड़ू सॉल्यूशन है वो आपको कंटिन्यूस देते रहूँगा। हैप्पी ग्रोइंग।